हे गाइस, जब भी आप किसी से कॉल पे बात करते हैं तो बैकग्राउंड नॉइज़ या फिर ट्रैफिक नॉइज़ बहुत ज़्यादा आती है, तो सिंपली इससे छुटकारा पाने के लिए आपने अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। फिर नीचे स्क्रॉल कर लेना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। देन नीचे स्क्रॉल कर लेना है, यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलेगा क्लियर वॉइस का, सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और यहाँ से क्लियर वॉइस वाले ऑप्शन को टर्न ऑन कर देना है। तो ये सेटिंग करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।